हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं हमारे घुटने के बीच में अगर खटखट का आवाज़ आएगा तो हम क्या करेंगे। और घुटने के बीच में अगर खटखट का आवाज़ आता है तो आप सबसे पहले अपने डॉक्टर के पास जाएंगे। डॉक्टर आपको एक्सरे लिखेंगे, एक्सरे करके आप आएंगे तो ज़्यादातर देखा जाता है कि ऑस्टियोआर्थराइटिस लिखा रहता है। वो क्या होता है, ये एक बीमारी होता है जिसमें एक नेचुरल कंपोनेंट होता है ग्लूकोसामाइन। वो कंपोनेंट अगर ख़त्म हो जाएगा तो ये जो हमारे टिबिया और फिबुला और पैटेला जो बोन का जंक्शन है उसको ये लुब्रिकेंट का काम करता है। अगर ये लुब्रिकेशन नहीं कर पाएगा, नहीं रहेगा, तो क्या होगा, खटखट का आवाज़ आएगा। इसको हम लोग अच्छे से इलाज करेंगे और मेडिसिन लेंगे, बाहर से ये केमिकल लेंगे ग्लूकोसामाइन, तो ये लुब्रिकेंट बाहर से दिया जा सकता है और एक्सरसाइज करेंगे तो इसको ठीक किया जा सकता है। थैंक यू।